ये है जंगल का यमराज, इसके आगे शेर चीते का भी मूत निकल जाता है। दरअसल बबून एक बंदर की प्रजाति है। अब आप सोच रहे होंगे कि बबून जब बंदर की प्रजाति है तो ये फल फ्रूट्स खाता होगा, लेकिन आप लोग गलत हैं। दरअसल बबून उन बंदरों में पाई जाने वाली सबसे खूंखार प्रजाति है जो कि आदमखोर होते हैं, जिन्हें सिर्फ ताजा मांस ही चाहिए होता है। फिर चाहे वह मांस इंसानों का हो या फिर शेर चीते का, ये किसी को नहीं छोड़ते। और ऐसे विज्ञान से जुड़े बातों को समझने के लिए हमारे साथ जरूर जुड़े रहिए। दोस्तों, मिलिए ग्रेटर सेज ग्राउज से, एक अनोखे पक्षी से जो पश्चिमी अमेरिका के घास के मैदानों में पाया जाता है। ग्रेटर सेज ग्राउज घास के मैदानों में रहते हैं और छोटे कीड़ों मकोड़ों को खाते हैं। ये अपने बच्चों की बहुत अच्छी देखभाल करते हैं। ग्रेटर सेज ग्राउज अपने यूनिक डांस के लिए जाने जाते हैं। नर मादाओं को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए नाचते हैं। ये देखो, वह अपनी छाती फुला रहा है और पूंछ हिला रहा है। कमाल है ना।